साक्षात्कार। कुंवार की शुरुआत वर्षा और शरद की संधि के दिन थे। खिल रहे थे खाइयों के भरे पानी में बघोले, घास में खोई हुई सोई हुई पगडंडियां थीं और आने लगे थे खंजन। दुर्ग के प्राचीर सी ऊंची खड़ी थी ज्वार खेतों में, और भी उस सघनता को सघन करती हुई फैली थीं उड़द की मूंग की बेलें। घना तिलहन रबी की चल रही तैयारियां थीं। लोग समतल कर रहे थे खेत। मेड़ पर मैं जा रहा था, ज्वार के प्राचीर दोनों ओर थे मेरे। घनी फसलों की सघनता का हरा था अंधकार। चल रहा था मैं करोड़ों साल के प्राचीन वन में। सनसनाती घास में जादू भरा था, सनसनाती घास में जादू भरा था। बढ़ा मैं आगे, अचानक देखता हूँ हंस रहा है चांदनी की झील सा एक स्वच्छ समतल खेत। बढ़ा मैं आगे, अचानक देखता हूँ हंस रहा है चांदनी की झील सा एक स्वच्छ समतल खेत। उसे चारों ओर से घेरे हुए थे ज्वार अरहर के घने प्राचीर। इस तरह औचक दिखी वो खुली धरती, इस तरह औचक दिखी वो खुली धरती। एक पल के लिए जैसे जांघ कदली की अनावृत हो गई हो, दिख गई हो स्नान करती पद्मिनी की दीप्त कांचन देह। दिख गई हो स्नान करती पद्मिनी की दीप्त कांचन देह। पूर्णिमा की चांदनी उस खेत में कोई बिछाकर छुप गया था हड़बड़ी में छोड़कर वेणी अमावस की। पूर्णिमा की चांदनी उस खेत में कोई बिछाकर छुप गया था हड़बड़ी में छोड़कर वेणी अमावस की। या फिर बधिक कोई छुप गया था छोड़कर तलवार प्राक्तन कालिमा की। लपलपाती कलुष कलमश की भयानक चंद्रहास, लपलपाती कलुष कलमश की भयानक चंद्रहास। बहुत नीली और काली कौस्तुभमणि की चमकती करधनी रह रह फिसलती रात की स्फटिक जंघा पर। बहुत काली और नीली, बहुत काली और नीली कौस्तुभमणि की चमकती करधनी रह रहे फिसलती रात की स्फटिक जंघा पर। कालिमा की तरलता पर दृष्टि बिल्कुल टिक न पाती थी। कालिमा की तरलता पर दृष्टि बिल्कुल टिक न पाती थी। सारी कलाएं काल की गुंजलक में बांधे सामने पसरा पड़ा था काल बनकर व्याल। सामने पसरा पड़ा था काल बनकर व्याल। सृष्टि का सारा तमस मुझे अपनी ओर रह रह खींचता था, खींचती जैसे अंधेरी कंदरा अभिशप्त। पराजय की गंध भरती जा रही थी। 10 दिशाओं में समर्पण था, समर्पण ढह रहे थे पांव। और मेरी उपस्थिति के ताप से गलने लगा वह दृश्य। और मेरी उपस्थिति के ताप से गलने लगा वह दृश्य। लहरें चांदनी की झील में उठने लगीं जैसे उबलता दूध। ताप से मेरे पिघल कर बह चली वह प्राक्तन तलवार। बह चली वह कृष्णमणियों की चमकती करधनी। लपलपाती हुई अपनी जीभ तमसा नदी सी उन्मद, कभी पूरब कभी पश्चिम कभी उत्तर कभी दक्षिण। कुंवार की उस चांदनी में बर्फ बनकर झर रही थी कालिमा। हिन हिना कर गा रही थी मानवेतर योनियों की स्त्रियां। लताओं की तरह छाए जा रहे थे तार लोहे के कटीले और उल्टी थालियां बज रही थीं। चारों दिशाओं में निरंतर झंझनाहट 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 सनसनाता भर रहा था कालिया दह। कान में मन में हृदय सनसनाता भर रहा था कालिया दह। कान में मन में हृदय में। और देर तक बहती रही तमसा की कालिंदी। बह रहा था कालकूट, मेरे पांवों को मेरे अस्तित्व को छूता डुबाता बह रहा था वह
प्रलंबित सरीसृप क्षण। बह रहा था वह प्रलंबित सरीसृप क्षण। बीत कितने युग गए पर मृत्यु की सम्मोहिनी सी वो नदी बहती रही सरसर। छुप गया था चंद्रमा, छुप गए थे देवता सब, छुप गया था समय। रात की कटी से खिसक जब कृष्ण मणियों की चमकती करधनी मृत्यु बनकर बह रही थी। रात की कटी से खिसक कर कृष्ण मणियों की चमकती करधनी जब मृत्यु बनकर बह रही थी। और फिर वह सरसराहट दूर तारों के परे जब जा चुकी थी चंद्रमा निकला। और फिर वह सरसराहट दूर तारों के परे जब जा चुकी थी चंद्रमा निकला। समय ने सांस ली, तरबतर में था पसीने में कि खारे सिंधु के जल में खड़ा था मैं चमत्कृत। और तब से आज का दिन है कि मुझको नीम कड़वी नहीं लगती। और यह कटुता मुझे संसार की अब हर परिस्थिति में मधुरता खोज लाने की नई विधियां सिखाती है, नई विधियां सिखाती है। मधुरता खोज लाने की नई विधियां सिखाती है।